आखिरत में रब की बारगाह में खड़े होने का तसव्वुर बंदे को ताकतवर कर देते। वो बुज़दिल इकबाल क्या कहते हैं? इकबाल कहते हैं मौत को समझे हैं गाफिल इख्तिताम में जिंदगी, ये है शाम में जिंदगी फिर सुबह दवा में जिंदगी। और हजरत बुल्ले शाह भी बोल पड़े, वो कहने लगे अरश फरश्ते बांगा मिलिया मक्के पै गया शोर, बुल्ले शाह आसा नहीं मरना, ये ते मर गया ही कोई होर, ये तो किसी। और फिर एक और दरवेश बोले, वो कहने लगे वारस शाह ओ कदों मर दे, वारस शाह ओ कदों मर दे जिन्ना कीतियां नेक कमाइयां ने। वो तो अल्लाह की बारगाह में इनाम पाते हैं। एक पुल है मौत, इस पुल से गुजरते हैं फिर रब